इक्की दुक्की पान की बोलो मॉडिफाइड टाउन की। जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, मुझे रैम करना पसंद नहीं है, और नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिए। हाँ घंटा। हेलो हाँ गाइस, बहुत ही बढ़िया इसका टायर है कॉन्टिनेंटल का, जिस तरह आप देख सकते हैं। आईएसआई मार्क है इसके ऊपर। साथ ही साथ ये टायर की ग्रिप वगैरह भी बहुत अच्छी है। मैं पर्सनली इसे यूज़ कर रहा हूँ, ना मैं किसी ब्रांड को स्पॉन्सर कर रहा हूँ। तो जिस तरह की ये टायर के डिज़ाइन वगैरह मुझे बहुत अच्छा लगा। साथ ही ओरिजिनल यामाहा का टायर है, आप देख सकते हैं। लुकिंग वाइज भी बहुत अच्छा है और इससे एवरेज भी बहुत बड़ी है बाइक की। हाँ गाइस, ये 2.50 नंबर का टायर है, 18 नंबर का। पहले 2.75 नंबर का टायर था, जो मैं आगे आपको दिखा दूंगा। 2.75 नंबर का बहुत बड़ा टायर था, जो यामाहा के अंदर पूरा इसका मडगार्ड ढक लेता था, जो इसका ओरिजिनल टायर नहीं था। इसी के साथ साथ मैंने इसकी रिम भी चेंज करवाई है, जो मैं आपको आगे दिखा दूंगा। तो हेलो गाइस, ये था हमारे पहले वाला टायर जो पूरा घस चुका था, और ये हमने जो नया लगाया है, जो इसकी डिटेल मैंने आपको बता दी है। और इसके साथ ही मैंने इसमें रिम भी चेंज करवाई है, एज यू सी रिम। और पहले वाली रिम की हालत कुछ ऐसी हो गई थी यार, बिल्कुल ख़राब, और दिल से बेल्ट करवाई हुई थी। तो चलो ठीक है ना, ये चेंज भी हो गई, मजाक नहीं कर रहा हूँ। और वैसे यार मैं आपको एक सच्चाई बता देता हूँ कि मैंने ये जो टायर है मैं 7-8 दिन से यूज़ कर रहा हूँ। मैंने फिर इसके ऊपर मैंने कहा चलो आपको एक वीडियो दे देते हैं। तो चलो गाइस, इसके आगे की और मैं आपको बातें बता देता हूँ। गाइस, तो मैं इसके आगे आपको फिटिंग दिखाता हूँ टायर की, कि किस प्रकार मैंने इस टायर को फिटिंग करवाई। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो गाइस, वीडियो अच्छी लगती तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ वीडियो पे कमेंट कीजिए, और वीडियो को शेयर कर दीजिए। आपके भाई का चैनल है भाई, सपोर्ट करो। और मैं आपको एक बात बता दूं दोस्त,
जो मैंने वीडियो भी बनाई है टायर की, ये टायर है कॉन्टिनेंटल का, जो मैं आपको बता चुका हूँ शुरू में, क्योंकि मेरे पास वो पहले वाली वीडियो डिलीट हो गई थी जब मैंने टायर लिया था। इसलिए मैंने जब माइक में फ़िटिंग करवा ली तब मैंने आपको ये सब कुछ बताया। बहुत ही बढ़िया जेन्युइन रिज़ल्ट है इस टायर का। मैं किसी ब्रांड को प्रमोट नहीं कर रहा, पर कॉन्टिनेंटल का ये टायर बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस है गाइज इसकी, बहुत ही बढ़िया। ठीक है गाइज, आज की वीडियो के लिए इतना ही। मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, लव यू ऑल।